TV9 पर अब दिल्ली धमाके के चश्मदीद की बात सुनिए। धमाके की बहुत तेज आवाज आई और धमाके के बाद धुएं का गुबार भी उठता नजर आया। सिलेंडर फटने जैसी आवाज लग रही थी। मैंने नया कैमरा लिया था तो मैं उसका कैमरा लेंस ट्राई कर रहा था, फोकस वगैरह उसका चेक कर रहा था, तो तभी अचानक से ये ब्लास्ट होता है और सब कुछ हिला देता है। ब्लास्ट इंटेंसिटी इतनी स्ट्रांग होती है कि सबको एक डर की लहर महसूस होती है, क्योंकि वो नॉर्मल ब्लास्ट नहीं था। आसपास का जो माहौल था वो काफ़ी ख़राब था। बिल्डिंग के शीशे टूट गए थे, जो वहाँ से 20 मीटर दूर बिल्डिंग्स थी। दीवार टूट गई थी जहाँ पे ब्लास्ट हुआ और गड्ढा हो गया है। गाड़ियाँ टूट गई, गाड़ियों के शीशे टूट गए और दुकानों के बोर्ड टूट गए। तो आप अंदाज़ा लगा सकते हैं कि ये कोई नॉर्मल ब्लास्ट तो नहीं था। तो दिल्ली ब्लास्ट के पीछे शुरुआती तफ्तीश में कई थ्योरी सामने आ रही है। यह हम आपको बता रहे, दिल्ली ब्लास्ट क्या कोई संदेश इसके जरिए दिया गया है? धमाके के लिए सीआरपीएफ के स्कूल की दीवार को ही क्यों चुना गया? यह अपने आप में एक बड़ा सवाल है। धमाके का मकसद किसी को गंभीर चोट पहुंचाना नहीं था क्या? यह भी अपने आप में एक सवाल है। रविवार की वजह से स्कूल बंद था, वहां पर आवाजाही नहीं थी। संदिग्ध ने धमाके के लिए सुबह का वक्त चुना। करीब सुबह 7:45 के आसपास ये धमाका होता है। सेंट्रल दिल्ली या फिर जो भीड़ भाड़ वाले इलाके हैं वहां पर इस बॉम्ब को प्लांट नहीं किया गया। जांच एजेंसियों को कच्चे बम यानी कि जो क्रूड बॉम्ब है इसके इस्तेमाल का शक है। अमोनियम फॉस्फेट और कुछ केमिकल्स मिलाकर इस बम को तैयार किया गया, इस बात का भी शक है जो सोर्सेस से हमें जानकारी मिल रही है। वहीं दिल्ली धमाके को लेकर सियासत भी कैसे शुरू हो गई है, देखिए। आज दिल्ली में वो हाल हो गया है जो एक समय बॉम्बे में होता था कि अंडरवर्ल्ड का राज है, गैंगस्टर्स का राज है। कल शाम को वेलकम इलाके में 60 राउंड गोलियां चली हैं। आज एक स्कूल के बाहर एक छोटा बॉम्ब ब्लास्ट हो गया। ये क्या हो रहा है दिल्ली में? मामले की जांच हो रही है और बड़ी तेजी से सभी जांच एजेंसी यहाँ मौके पर आई हुई हैं और वो अपना काम कर रही हैं। मैं आम आदमी पार्टी के लोगों से कहूँगा कि वो हर चीज़ पर राजनीति करने की कोशिश ना करें। संवेदनशील मुद्दों पर भी अगर राजनीतिक रोटियां सेकने की कोशिश करेंगे तो लोग आपकी इस गंदी राजनीति को समझ चुके हैं। तो इस धमाके को लेकर पूरी जानकारी आपके साथ अब शेयर करते हैं। बिग वॉल का सीधे रुख करते हैं। कब हुआ, कैसे इस धमाके को अंजाम दिया गया? सुबह 7:47 का वक्त, रविवार यानी कल यह धमाका हुआ रोहनी में। पुलिस ने इलाके की घेराबंदी की, पूरा इलाका कॉर्डन ऑफ किया गया, सील किया गया। सीआरपीएफ स्कूल की दीवार, गाड़ियां क्षतिग्रस्त हुई हैं। धमाके के बाद घरों के शीशे भी टूट गए, आसपास जो इमारतें हैं। मौके से मिला सफेद पाउडर, इसकी तफ्तीश की गई। जांच में इस वक्त जो कौन कौन सी एजेंसियां हैं वो जुटी हुई है। एनआईए की बात करें, तफ्तीश की जा रही है। एनएसजी बम निरोधक दस्ता तुरंत वहां पर पहुंचा। दिल्ली पुलिस की स्पेशल सेल टेरर यूनिट भी तुरंत वहां पर पहुंची, जो इस जांच को आगे बढ़ाती हुई नजर आ रही है। सुरभि, पुनीत हमारे सहयोगी हमारे साथ लगातार इस बारे में जानकारी दे रहे हैं कि किस तरीके से पूरे मामले की इन्वेस्टिगेशन हो रही है। अब सीसीटीवी फुटेज जिस तरीके से सामने आ चुका है, कौन कौन सी जांच एजेंसियां पूरे मामले को लेकर जांच कर रही हैं, इस बीच एंगल को देखते हुए, अलग अलग एंगल्स को देखते हुए कैसे लाइन ऑफ एक्शन नजर आ रहा है, कैसे इन कड़ियों को जोड़ने की कोशिश की जा रही है? पुनीत, देखिए, सबसे बड़ी बात यह है कि ये जो पीछे आप पूरा सुराख देख रहे हैं दीवार के अंदर, यही धमाका यहीं पर हुआ था। और धमाका इतना हाई इंटेंसिटी का था कि दीवार पूरी तरीके से टूट गई थी। अब देश की जो अलग अलग एजेंसीज हैं वो मौके पर पहुंची थी। जो एनएसजी के बॉम्ब के स्क्वाड के हेड थे जमाल, उनको यहां पर बुलाया गया था। और जब यहां पर जांच की गई तो यहां पर सफेद पाउडर मिला, इसके अलावा कुछ कांच के टुकड़े मिले, एक तार का वायर मिला था और बताया ये भी जा रहा, सूत्र कह रहे हैं कि एक पेंसिल सेल भी मिला था। ये तमाम जो रिकवरीज उन्होंने की थी इसको अब एफएसएल में भेजा गया है। उन चीजों की जांच की जाएगी कि सबसे पहले ये कि सफेद पाउडर क्या था। दूसरा, ये सीसीटीवी के जरिए पिछले 24 घंटे का जो डंप डेटा था मोबाइल नेटवर्क का, उनको पुलिस ने रिकवर किया था, जिस डंप डेटा से यह पता चल सके कि आखिर कौन कौन से नंबर एक्टिव थे, कहां पर उन नंबरों से बात हो रही थी, क्या पाकिस्तान में भी उन नंबरों से बातचीत की जा रही थी और वहां से कोई इनको यहां पर इंटीमेट कर रहा था। ये तमाम चीजें हैं एंगल्स की, जिसके जरिए अब पुलिस उस धमाके के मास्टरमाइंड तक पहुंचना चाह रही है। दूसरा, जब आसपास कुछ सीसीटीवी लगे हुए थे तो उन सीसीटीवी में क्या बम रखते हुए या कोई जाते हुए संदिग्ध नजर आए
आया है उन तमाम सीसीटीवीज को भी लगातार चेक किया जा रहा है। अगर यहां पर कुछ धमाके जैसी चीज, बम जैसी चीज रखी गई थी तो वो कब रखी गई, उसके टाइमिंग को पता करने के लिए किसने रखी, उसका चेहरा पता करने के लिए सीसीटीवी काफी ज्यादा अहम कड़ी हो रही है और इसी सीसीटीवी में ये धमाका होता हुआ भी खासतौर से नजर आया है। चलिए, लगातार मामले की इन्वेस्टिगेशन पर पुनीत नजर बनाए रखें, आपसे अपडेट लेंगे। शुक्रिया पूरी जानकारी के लिए आपका।